हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है साकिब मेडिसिन। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मॉन्टेर एलसी टैबलेट के बारे में। दोस्तों हम आपको इस टैबलेट की सारी जानकारी देंगे, तो आप वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि हम आपको बताएंगे इसे कौन सी कंपनी बनाती है, इसके बेसिक क्या हैं, इसके अंदर क्या कंपोजिशन है, इसके बेनिफिट क्या हैं, इसे लेने का क्या सही तरीका है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं और इसे लेने से पहले हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, यानी इसकी सेफ्टी के बारे में। तो दोस्तों आप वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं जिससे आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिलती रहे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको किसी मेडिसिन के बारे में जानना है या किसी मेडिसिन को लेकर डाउट है तो उसे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर भेजें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आप शुरू करते हैं। दोस्तों मॉन्टेर एलसी टैबलेट एक बहुत फेमस टैबलेट है। ये आपको बहुत ही आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगी। दोस्तों इसे जो कंपनी बनाती है वो है सिप्ला लिमिटेड कंपनी। दोस्तों इसकी बेसिक बातें जाने तो ये 15 टैबलेट की एक स्ट्रिप होती है जिसकी एमआरपी 305 रुपये होती है। दोस्तों आप जानते हैं इसके अंदर क्या कंपोजिशन होता है। तो दोस्तों इसके अंदर 2 साल्ट होते हैं। पहला साल्ट है लीवोसिट्राजीन 5 mg और दूसरा साल्ट है इसका मोन्टेलेकोस्ट 10 mg। दोस्तों आप जानते हैं इस टैबलेट को किस लिए यूज़ किया जाता है, यानी इसके बेनिफिट के बारे में। तो दोस्तों ये एक एंटी एलर्जिक टैबलेट है जो हमारे बॉडी के एलर्जिक रिएक्शन को ख़त्म करती है और उसमें इसे यूज़ किया जाता है। दोस्तों इसे एलर्जी में यूज़ करते हैं, कहीं पर आपको खुजली हो रही हो तो उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों बहुत से लोगों की आंखों में से पानी बहने लगता है तो उसमें भी इसे यूज़ किया जाता है। दोस्तों बार बार छींक आने में भी इसे यूज़ किया जाता है। नाक बहने पर भी इसे यूज़ किया जाता है। सांस लेने में किसी को दिक्कत आ जाती है तो उसमें भी इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इसका एलर्जी में तो यूज़ किया जाता है। दाद अगर किसी के हो जाए तो उसमें भी इसे यूज़ करते हैं। पित्ती होने पर भी इसका यूज़ किया जाता है। कुल मिलाकर दोस्तों ये एक बहुत बेहतरीन टैबलेट मानी जाती है और इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। दोस्तों आप जानते हैं इस टैबलेट को लेना कैसे है। तो दोस्तों वैसे तो ये टैबलेट डॉक्टर अपनी अकॉर्डिंग से देते हैं और बिना डॉक्टर की सलाह के आप कोई भी टैबलेट यूज़ ना करें। दोस्तों ये आपको रात को सोते वक्त एक टैबलेट लेनी है खाना खाने के बाद। दोस्तों आप जानते हैं इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों इस टैबलेट को लेने के बाद आपको मतली हो सकती है, आपको डायरिया हो सकता है, आपको नींद आ सकती है, आपको उल्टी हो सकती है, आपके सर में दर्द हो सकता है और आपके स्किन पे कहीं रैशेस भी आ सकते हैं। तो दोस्तों ये तो इसके साइड इफ़ेक्ट। अब जानते हैं इसकी क्या क्या सेफ्टी है। तो दोस्तों इसे अल्कोहल का सेवन करने वाले यूज़ ना करें। जो औरतें बच्चों को स्तनपान कराती हैं वो बिना डॉक्टर की सलाह की यूज़ ना करें। प्रेग्नेंट लेडी इसे बिना डॉक्टर की सलाह की यूज़ ना करें। किडनी पेशेंट बिना डॉक्टर की सलाह की यूज़ ना करें और लीवर पेशेंट बिना डॉक्टर की सलाह के इसे यूज़ ना करें। और दोस्तों इस टैबलेट की ओवरडोज ना लें और लेने से पहले इसकी एक्सपायरी ज़रूर चेक करें। तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी मॉन्टेर एलसी टैबलेट के बारे में। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों हम आपको ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो लाते रहेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।